بسم الله الرحمن الرحيم يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم اللهم لك الحمد كما أنت أهله فصل وسلم على سيدنا محمد كما أنت أهله وافعل بنا ما أنت أهله فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة اللهم صل على سيدنا محمد كما تحب وترضى له اللهم صل على سيدنا محمد كما تحب وترضى له اللهم صل على سيدنا محمد كما تحب وترضى له اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات گرامی قدر معزز و محترم سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ کا جل شانو کا لاکھ لاکھ شکر و احسان ہے کہ اس نے ہمیں بن مانگے ایمان جیسی عظیم الشان کروڑ ہا کروڑ کی دولت سے سرفراز فرمایا، نیز انگنت نعمتوں سے مالا مال فرمایا۔ اس کا بے حد کرم ہے، اس کا بے حد احسان ہے۔ ہم اسی کے حمد بیان کرتے ہیں اور اسی سے مدد طلب کرتے ہیں اور اسی سے اپنے گناہوں کی مغفرت چاہتے ہیں اور اسی پر ایمان لاتے ہیں اور اسی پر اعتماد کرتے ہیں، جس کو اللہ پاک جل شانو ہدایت سے مالا مال کر دے، ایمان کی دولت سے نوازے، اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا، اور جسے اللہ کی مشیت اور اس کی تقدیر خود گمراہی کے حوالے کر دے، اس کو دنیا کی کوئی طاقت ہدایت اور سیدھے راستے پر گامزن نہیں کر سکتی۔ ہم گواہی دیتے ہیں اس بات پر کہ وہ خدا قدوس یکتا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، سہیم نہیں، ساتھی نہیں، ساجی نہیں، اس کا کوئی پارٹنر نہیں، اس کی مثال نہیں، اس کا مثل نہیں، لا مثل له ولا مثال له، اس کی ضد نہیں، اس کی ند نہیں، لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفواً احد، نہ اس سے کوئی پیدا ہوا اور نہ وہ کسی سے پیدا ہوا اور نہ اس کے برابر کا کوئی ہے۔ ہم گواہی دیتے ہیں اس پر بھی ہمارے سرکار تاجدار انبیاء، امام الانبیاء و خاتم الانبیاء، مدینے والے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے سچے اور آخری رسول، وہ دانا سبل ختم الرسل مولا کل، جس نے وہ دانا سبل ختم الرسل مولا کل، جس نے غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینہ، نگاہیں عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، نگاہیں عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقہ وہی یاسی وہی طہٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ معزز مکرم سامعین محترم، ہمارے پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا،
दुआ मांगना इबादत का मकसद है और मुसलमानों का हथियार और दीन का सुतून है और आसमान और जमीन का नूर है। इरशाद गिरामी है, तुम लोग दुआएं मांगने में कमी ना किया करो, तुम लोग दुआएं मांगने में कमी ना किया करो, क्योंकि दुआ मांगते हुए कोई बर्बाद नहीं हुआ। गैरों से मांगा तो जिल्लत मिली, अल्लाह से मांगा तो इज्जत मिली। ऐ मांगने वालों मांगो उसी से, ऐ मांगने वालों मांगो उसी से जो दे देता है सबको खुशी से। दुआ मांगना नबियों और वलियों का तरीका है। खूबसूरत जिंदगी का राज यह है कि दुआ ली जाए, दुआ दी जाए, दुआ मांगी जाए। जब से लोग बड़ों की इज्जत कम करने लगे, तब से लोग अपने दामन में दुआएं कम और दवाइयां ज्यादा भरने लगे। दूर बैठे कोई मुझे दुआ देता है, दूर बैठे कोई मुझे दुआ देता है, डूबता हूं समंदर मुझे उछाल देता है। हम दुआओं के जरिए किस्मत के फैसले करा सकते हैं, अपनी किस्मत को चमका सकते हैं। हदीस पाक में इरशाद गिरामी है, दुआ तकदीर को बदल के रख देती है। मायूस ना हो अहले जमी अपनी खता से, मायूस ना हो अहले जमी अपनी खता से, तकदीर बदल जाती है मुस्तर की दुआ से। टूटे रिश्ते वो जोड़ देता है, टूटे रिश्ते वो जोड़ देता है, बात रब पे जो छोड़ देता है, उसके लुत्फ करम के क्या कहने, उसके लुत्फ करम के क्या कहने, लाख मांगो करोड़ देता है। जिंदगी की तमाम मुश्किलात और मसाइब के लिए मुश्किल खुशा हाजत रवा अमल और दुआ है। इसलिए पैसों के साथ साथ दुआएं भी कमाते रहे, क्योंकि दुआएं वहां काम आती हैं जहां पैसे काम नहीं आते, हाथ दे देते हैं और साथ देना छोड़ देते हैं। कोई रास्ता नहीं एक दुआ के सिवा, कोई रास्ता नहीं एक दुआ के सिवा, क्योंकि कोई सुनता नहीं एक अल्लाह के सिवा। मुत्तम समीन, दुआ मांगना फर्ज है, जरूरी है। चुनांचे कुरान करीम में पारा नंबर 24 आयत नंबर 60 सूरह मुमिन में इरशाद खुदाबंदी है, उदउनी अस्तजिब लकुम इन्नल्लज़ीन यस्तकबिरून अन इबादती सयदखुलून जहन्नम दाखिरीन। मेरे बंदो बंदियो, तुम मुझसे दुआ मांगते रहो, मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूंगा। जो लोग मेरी इबादत से तकब्बुर करते हैं, अन करीब वो जहन्नम में जलील होकर दाखिल होंगे। मोहतरम सामीन, सियासी बातें, दुनियावी बातें बहुत चली हैं, हम बहुत सुनते रहते हैं। आज हमें और उम्मत को वो बातें बतलाने की जरूरत है जिसकी उन्हें अशद जरूरत है। लोगों को आज इत्तला देने की जरूरत नहीं है, बल्कि हल चाहिए। मसाइल, मुश्किलात, फख्र फाका, तंगदस्ती, गुरबत, महंगाई, परेशानियां, बीमारियां, जादू, जिन्नात, असरात, बंदिशें, रुकावटें, नजरें बस, सिफलिया मल, काला जादू, झगड़ों का हल, बेबरकती का हल, इबादत में दिल न लगने का इलाज, तिजारत में घाटा, कारोबार में बेबरकती वगैरह वगैरह, तो लोगों को इन चीजों का हल चाहिए। यकीन जानिए, इसका हल है और यकीनी हल है, वो सिर्फ दयारे मुस्तफा, दरबारे मुस्तफा, दरे मुस्तफा, वो चौखटे मुस्तफा से मिलेगा। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यही आखिरी कोशिश है। घूम फिर के, थक हार के, दुनिया के सब चक्कर काट के इन्हीं का सहारा लेना पड़ेगा।
और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफाएं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दवाएं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताएं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफाएं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन व इरशादात को इख्तियार करना पड़ेगा। मुतम सामीन आपसे दरखास्त है, ध्यान तवज्जो से सुनिए। निकाह शादी एक इबादत है, इसको इबादत समझकर अंजाम देना चाहिए। जैसे नमाज एक इबादत है, उसमें जिस तरह तौर तरीके शरीयत के बताए हुए हैं, इसी तरह निकाह के भी तरीके बतलाए गए। तो निकाह एक इबादत है, वो निकाह बड़ा बाबरकत है जो सुन्नत के मुताबिक अंजाम दिया जाए, खानदानी रस्म रिवाज को छोड़ा जाए। चुनांचे हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन आगमन निकाही बरकतन ऐसरुहु मऊना औ कमा काला अलैहि सलातु वस्सलाम, वो निकाह बरकत के लिहाज से बहुत ही अजीम शान है, जिसमें कम से कम खर्चा हो, जिस निकाह में अखराजात कम से कम हो। फरमाया वो बहुत बड़ा बरकत वाला निकाह है, आजम निकाह फरमाया, सबसे बड़ा निकाह बरकत के एतबार से, जिसमें अखराजात कम हो, खर्चा कम हो। हम हर चीज में बरकत तलाश करते हैं, निकाह में बरकत उस वक्त मिलेगी जिसमें खर्चे अखराजात कम से कम हो। शरीयत में निकाह के पूरे अमल को इंतहाई आसान और सहल बनाया गया, ताकि इंसान की इस फितरी ख्वाहिश को पूरा करने में कोई रुकावट ना हो। लेकिन अफसोस के मुसलमानों की एक बड़ी तादाद ने आज निकाह और शादी ब्याह को रस्म और रिवाज के फजूल खर्चों से ऐसा मुश्किल और बोझल बना दिया कि शादी इंतहाई और महंगी हो गई। जहेज वरदक्षण का मुतालबा, बड़ी बड़ी बारातें, लंबी चौड़ी दावतें, आला किस्म के महंगे डेकोरेशन, कपड़े लतों और जेवरात की कसरत, मुख्तलिफ रस्मों के नाम पर पैसों का लेन देन, इन सारी चीजों ने हमारे मुआशरे को बर्बाद करके रख दिया है। शरारा, सूटेड बूटेड, हार तूरे, बड़ी साड़ी, शादी के महंगे महंगे जोड़े, बड़े बड़े शामियाने, डीजे, वीडियो कैमरा वगैरह से शादी महंगी और मुश्किल हो गई है। और जिना, बदकारी, बुराई आसान और सस्ती हो गई है। जिना और बदकारी जैसे खतरनाक अल्लाह पाक के गजब और गुस्से को दावत देने वाले और लानती अमल से मुआशरे और सोसाइटी को पाक रखना चाहते हैं, तो मुहतरम सामिन शादी को एकदम सस्ती और आसान कर देना चाहिए। गरीब करे या मालदार करे, शादी एकदम आसान और सस्ती होना चाहिए। गरीब माँ बाप और उनकी नौजवान औलादे इन खर्चों को बर्दाश्त न करने की वजह से डिप्रेशन का शिकार हो रहे हैं। गरीब माँ बाप और उनकी नौजवान औलादे बाल बच्चे इन खर्चों को बर्दाश्त न करने की वजह से डिप्रेशन का शिकार हो रहे हैं, जिसके नतीजे में खुदकुशी, जला लेने, डूबकर जान देने के वाकया रूनुमा हो रहे। जहेज का मुतालबा एक मुस्तकिल टेंशन बन गया है, जिसने हजारों लाखों दुल्हनों को
और उनके अम्मी अब्बा के जिंदगी को बेचैन करके रात की नींद और दिन का सुकून छीन लिया है। इस भयानक तबाही और बर्बादी से बचने के लिए सुन्नत और मसनून तरीका यानी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक तरीके को जिंदा करना पड़ेगा। इस तरीके में 100% कामयाबी यकीन है। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 3 चीजों में ताखिर मत करो। हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 3 चीजों में ताखिर मत करो, जल्दी करो। नंबर 1, जब नमाज का वक्त हो जावे। नंबर 2, जब जनाजा सामने आवे। नंबर 3, जब निकाह के लिए मुनासिब रिश्ता और जोड़ मिल जावे। एक मर्तबा हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उकाफ रज़ियल्लाहु अन्हु से इरशाद फरमाया, उकाफ तुम शादी करो, उकाफ तुम शादी करो, वरना तुम्हारा शुमार बदबख्तों में होगा। उकाफ तुम शादी करो, वरना तुम्हारा शुमार बदबख्तों में होगा। फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी फरमाइश पर उनका निकाह करीमा बिनते कुलसुम हुमेरी नामी खातून से कर दिया। एक हदीस में इरशादे गिरामी है, मन तज़व्वज फ़क़द इस्तकमल निस्फ़ल ईमान, मन तज़व्वज फ़क़द इस्तकमल निस्फ़ल ईमान फ़लयत्तक़िल्लाह फ़िल निस्फ़िल बाक़ी औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम। जिसने निकाह कर लिया उसने आधा ईमान मुकम्मल कर लिया, जिसने निकाह कर लिया उसने आधा ईमान मुकम्मल कर लिया और बाकी आधे में अब वो अल्लाह से डरकर जिंदगी गुजारे। फल्यत्तकिल्लाह फिन निस्फिल बाकी, और ये निकाह वाली इबादत, अल्लाह अकबर। उस जोड़े के क्या कहने, वो कितना बड़ा बाबरकत खुशकिस्मत जोड़ा होगा जिसका निकाह मस्जिद में पढ़ाया गया हो। ये याद रखिए, मस्जिद के निकाह में और बाहर के निकाह में जमीन और आसमान का फर्क है। उस जोड़े के क्या कहने, वो कितना बड़ा बाबरकत खुशकिस्मत जोड़ा होगा जिसका निकाह मस्जिद में पढ़ाया गया हो। मस्जिद के निकाह में और बाहर के निकाह में जमीन आसमान का फर्क है। मतलब सामीन, दीन इस्लाम में हमारा दीन फितरत है, उसने इंसानों को मुजर्रद जिंदगी गुजारने का हुक्म नहीं दिया। अलग थलग गोशागिरी, चुनांचे हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला रहबानियत फिल इस्लाम, इस्लाम में गोशागिरी नहीं है, इस्लाम में रहबानियत नहीं है। ला रहबानियत फिल इस्लाम, उसने ये तालीमत नहीं दी कि तुम जंगलों गारों में जाकर रहना शुरू कर दो, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया 4 सूरह निसा में, فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة, بس تم نکاح کرو ان عورتوں کے ساتھ جو تمہیں پسند ہو, ما طاب لكم من النساء, 2 ہو 3 ہو 4 ہو, بس اگر تمہیں ڈر ہو کہ تم ان میں عدل انصاف نہیں کر سکو گے तो फिर तुम सिर्फ 1 से निकाह करो। इसी तरह हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अन निकाह मिन सुन्नती, निकाह मेरी सुन्नत है। दूसरी जगह इरशाद है,
فمن رغب عن سنتي فليس مني, جو میری سنت سے اعراض کرے گا وہ میری امت میں سے نہیں ہے. ترمذی شریف کی روایت ہے کہ چار چیزیں انبیاء کی سنتیں ہیں, علیہم السلام, الحیاء, حیا داری, یعنی تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام باحیا ہوا کرتے تھے. اور دوسرا فرمایا تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام خوشبو کا استعمال کیا کرتے تھے, اور تیسری بات تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام مسواک کیا کرتے تھے, اور چوتھی چیز انبیاء علیہ السلام کی سنتوں میں نکاح, یعنی تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ازدواجی زندگی بسر کیا کرتے تھے. چنانچہ قرآن کریم ارشاد باری ہے وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً. اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے آپ سے پہلے کتنے ہی نبیوں کو بھیجا اور ہم نے ان کے لیے بیویاں اور اولادیں بنائی. نکاح آدھا ایمان ہے, انسان کی زندگی میں نکاح کی اتنی اہمیت ہے. حدیث پاک میں نکاح کو آدھا ایمان کہا گیا, فرمایا ان نکاح نصف الایمان, نکاح تو آدھا ایمان ہے. تو آپ دیکھیے ایک کنوار آدمی خواہ کتنی ہی نیک عمل کرے اور کتنی عبادت کرے, اس کا ایمان آدھا ہے. آدھا جب تک اس ازدواجی زندگی میں داخل ہو کر حقوق و فرائض کو ادا نہ کرے, جب تک اس کا ایمان مکمل نہیں ہوتا. اس لیے جس لڑکے کی شادی نہ ہو اور وہ جوان العمر ہو, حدیث پاک میں اس کو مسکین کہا گیا. جس لڑکی کی شادی نہ ہو اور وہ جوان العمر ہو, حدیث پاک میں اس کو مسکینہ کہا گیا. گویا لوگ قابل رحم ہیں کہ عمر کے اس حصے میں یہ ازدواجی زندگی گزارنے سے محروم ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے مجھے میرے محبوب خاتم المرسلین حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ کاموں میں جلدی کرنے کی وصیت فرمائی. عجلوا بالصلاة قبل الفوت, کہ تم نماز کے فوت ہونے سے پہلے اسے ادا کر لو. عجلوا بالتوبة قبل الموت, موت سے پہلے توبہ کرنے میں جلدی کرو. ارشاد فرمایا جب کوئی آدمی مر جائے تو اس کے کفن دفن میں جلدی کرو. نمبر چار, تمہارے سر پر قرض ہو تو اس کے ادا کرنے میں جلدی کرو. نمبر پانچ, ارشاد فرمایا جب بیٹی یا بیٹے کے لیے کوئی مناسب رشتہ مل جائے تو اس کے نکاح کرنے میں جلدی کرو. محترم سامعین دھیان سے سنیے, آج دین سے دوری کا یہ حال ہے کہ کئی گھروں میں بچیاں دس دس پندرہ پندرہ سال سے جوان ہو چکی ہوتی ہیں, لیکن ان کے والدین کہتے ہیں ان کا رشتہ باہر نہیں کرنا. توبہ, جوان ہو کر دس دس بیس بیس سال ہو رہے ہیں, والدین کہتے ہیں ان کا رشتہ باہر نہیں کرنا. یقین جانیے وہ اپنے لیے جہنم خرید رہے ہوتے. ہمارے بڑے ان معاملات میں بڑے محتاط ہوتے تھے. ہمارے بزرگوں کا معمول تھا کہ اگر کسی کے یہاں جوان العمر بیٹی ہوتی, اسے جوان میں چند سال ہو چکے ہوتے اور اس کا والد اس کا نکاح نہ کر رہا ہوتا, اس کے کنویں سے پانی بھی نہیں پیا کرتے تھے. اس نے جوان بیٹی کو گھر میں بٹھایا ہوا ہے, اور جس بندے نے قرض لیا ہوتا ہے اور وہ جان بوجھ کر ارادتاً قرض نہیں لوٹا رہا ہوتا, تو ہمارے بزرگ اس کی دعوت قبول نہیں کیا کرتے تھے اور فرماتے تھے اس کے گھر کا کھانا حلال نہیں ہے, کیونکہ اگر اس کے پاس پیسے اتنے فالتو ہیں کہ وہ دعوت کر رہا ہے تو وہ قرض ادا کیوں نہیں کر رہا. محترم سامعین,
जहां निकाह सस्ता होगा वहां जिना महंगा होगा। ये तय शुदा बात है। जहां निकाह सस्ता होगा वहां जिना महंगा होगा, और जहां निकाह महंगा होगा वहां जिना सस्ता होगा। जहां निकाह सस्ता है वहां जिना महंगा है, और जहां निकाह महंगा है वहां जिना सस्ता है। ये दीने इस्लाम का हुसन है कि उसने इंसानी जरूरियात को जायज तरीके से पूरी करने के लिए खुद तरगीब दी कि तुम इस मामले में जल्दी करो, और शरीयत ने हमें कहा तुम निकाह को आम और सस्ता करो ताकि लोग आसानी से निकाह कर सके। जरा ध्यान से सुनिए, सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हु के दौर में तो निकाह का यह हल था, इससे आप अंदाजा लगाइए। एक सहाबी किसी घर में निकाह करना चाहते थे, उन्होंने अपने एक दोस्त से कहा कि इस घर वाले ये आप वाकिफ हैं, लिहाजा आप मेरा पैगाम पहुंचा दे। उन्होंने कहा बहुत अच्छा। उन्होंने जब उनके घर में जाकर उनका पैगाम पहुंचाया तो उन्होंने बात सुनकर कहा उनसे निकाह करने को तो हमारा दिल नहीं चाहता, अलबत्ता अगर आप निकाह करना चाहते हैं तो आपसे कर देते हैं, आप पसंद हैं हमें। वो कहने लगे मैं क्यों छोड़ूं, अच्छा फिर मुझसे ही कर दे। घर के मर्द वही मौजूद थे, चुनांचे उनमें से कुछ गवाह बन गए, वही उनका निकाह कर दिया गया। जब वो बाहर निकले तो अपने दोस्त से माजरत करने लगे कि माफ करना यार, मैं तो आपके निकाह का पैगाम लेकर गया था, उन्होंने कबूल न किया और मुझे कहा कि अगर आप निकाह करना चाहते तो हम आपसे निकाह कर देते हैं। चुनांचे मैंने कहा कि ठीक है मैं निकाह कर लेता हूं। आप इस सोच में थे मगर मेरा निकाह हो गया, लिहाजा मैं माजरत खा हूं। अब उनका जवाब सुनिए, हमारे जमाने का शरीफ भी होता तो पता नहीं क्या होता। वो जवाब में उनसे माजरत करने लगे, भाई मुझे माफ कर देना कि उसको आपकी बीवी बनना था और मैं अपने लिए कोशिश करता रहा। अल्लाहु अकबर सुभान अल्लाह, दोस्ती भी कायम रही और निकाह भी हो गया। इस वक्त में निकाह इस कदर सस्ता क्यों था, इसलिए कि जिना बिल्कुल खत्म हो चुका था। इसी तरह देखिए, हजरत उरवा इब्ने जुबैर रजी अल्लाह तआला उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा के भांजे हजरत उरवा इब्ने जुबैर रजी अल्लाह वो फरमाती, हम लोग तवाफ कर रहे थे, मैंने तवाफ के दौरान हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह अन्हुमा को उनकी बेटी से शादी का पैगाम दिया तो खामोश रहे और मेरे पैगाम का कोई जवाब ना दिया। मैंने कहा अगर ये राजी होते तो कोई ना कोई जवाब जरूर देते, अब अल्लाह की कसम मैं उनसे इस बारे में कोई बात नहीं करूंगा। अल्लाह की शान, वो मुझसे पहले मदीना वापस पहुंच गए, मैं बाद में मदीना आया। चुनांचे मैं हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद में दाखिल हुआ और जाकर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान के मुताबिक आपका हक अदा करने की कोशिश की। फिर हजरत इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा की खिदमत में हाजिर हुआ तो उन्होंने खुश आमदीद कहा और फरमाया कब आए हो, मैंने कहा अभी पहुंचा। उन्होंने फरमाया हम लोग तवाफ कर रहे थे और अल्लाह ताला को अपनी आंखों के सामने होने का ध्यान जमा रहे थे, उस वक्त तुमने मुझसे मेरी बेटी सौदा बिनते अब्दुल्ला का जिक्र किया था, हालांकि तुम मुझसे इस बारे में किसी और जगह भी मिल सकते थे। मैंने कहा ऐसा होना मुकद्दर था इसलिए ऐसा हो गया। उन्होंने फरमाया अब तुम्हारा इस बारे में क्या ख्याल है,
मैंने कहा अब तो पहले से भी ज्यादा तकाजा है। अल्लाह अकबर। चुनांचे उन्होंने अपने दोनों बेटों हजरत सालिम और हजरत अब्दुल्ला को बुलाकर मेरी शादी कर दी। कितने आसानी से सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम के जमाने में ये चीज थी और हमने इसको कितना महंगा कर दिया। तो देखिए, जब भी शरीयत के मुताबिक जिंदगी गुजारेंगे तो गुनाहों से बचेंगे, और जब शरीयत को नजरअंदाज करेंगे तो गुनाहों में फंस जाएंगे। आज हालत यह हुई है कि अभी बड़ी बेटी के निकाह का फैसला नहीं किया होता, नीचे के चार बेटियां जवान हो चुकी होती हैं। बाज मर्तबा तो लोग बड़ी बेटी की मंगनी करके सोचते हैं कि फिर कुछ अरसे के बाद निकाह कर देंगे और फिर अगले साल रुख्सती करेंगे। ये सोच इंतहाई गलत सोच है। शरीयत ने जहेज वगैरह की कोई पाबंदी नहीं लगाई, बल्कि उसने तो मोटा सा उसूल समझा दिया है, जब मुनासिब रिश्ता मिल जाए तो तुम अपने सर से फर्ज अदा कर दो। एक बात याद रखिए सामिन इकराम, बच्चियां जवान होने के बाद जितना अरसा अपने माँ बाप के घर में रहती हैं और वहां रहने के दौरान अगर सोच में कोई गुनाह करें या वैसे भी गुनाह करें तो इस गुनाह का वबाल उनके वालिदैन या सरपरस्त पर पड़ेगा, जिन्होंने उनका ये जो है फर्ज अदा करने में कोताही की। जिना और निकाह में फर्क है। जिना बदकारी फक्त जिंसी तकाजे को पूरा करने का नाम है, जबकि निकाह में उस औरत की जिम्मेदारी लेनी पड़ती है, उसको महर अदा करना पड़ता है, औरत उसकी विरासत में शामिल हो जाती है। याद रखना, जहां बेएतदाली की जिंदगी होती है वहां लोग निकाह से घबराते हैं, क्योंकि वो औरत को एक खिलौना समझकर उससे जिंसी लज्जत हासिल करना चाहते हैं। तो ये 100% पक्की बात है, जहां निकाह नहीं होगा वहां जिना होगा। इसलिए शरीयत ने निकाह की अहमियत को वाज़े किया है। आज इस माशरे में निकाह से फरार इख्तियार करते हैं, यानी निकाह करने से दूरी इख्तियार करते हैं। आप देखिए वहां जिंसी तस्कीन के लिए फहाशी के अड्डे खुले हुए, जिनाकारी के अड्डे खुले होते हैं। शरीयत ने इस बात को नापसंद किया कि इंसान गुनाहों भरी जिंदगी गुजारे, इसलिए कहा गया कि तुम निकाह करो ताकि तुम्हें अपने आप को पाकबाज रखना आसान हो जाए। अगर निकाह का हुक्म न दिया जाता तो मर्द औरत को फकत ये खिलौना समझ लेते, औरत अपने लिए कोई मकाम न रखती और इसकी जिम्मेदारी उठाने वाला कोई न होता। शरीयत ने कहा अगर तुम चाहते हो कि अकेले रहो तो तुम इसकी जिम्मेदारी का बोझ यूं इस तरीके से उठाना पड़ेगा। हदीस पाक में इरशाद फरमा गया, हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अफसुन निकाह बैनकुम, निकाह की एक दूसरे के दरमियान तशहीर करो, निकाह को मशहूर करो। इस हदीस पाक से पता चला निकाह खुफिया तौर पर नहीं होता, जैसे कुछ लोगों के यहां मुता होता है, उन्होंने जिना का दूसरा नाम मुता रख दिया है। जहां इंसान निकाह को छुपाएगा समझ लेना कि वहां कोई ना कोई गड़बड़ जरूर है। जुमा के दिन असर की नमाज के बाद मस्जिद में निकाह का पढ़ना ये सुन्नत है। जुमा का दिन हो, असर की नमाज के बाद का वक्त हो, मस्जिद में हो, सुन्नत है, क्योंकि मस्जिद में ज्यादा लोग होते हैं और हुक्म यही है कि ज्यादा लोगों को बुलाना चाहिए ताकि निकाह की तशहीर हो जाए, इसमें अजर भी ज्यादा मिलता है। आज जायज मौकों पर तो ज्यादा लोगों को बुलाते नहीं और बर्थडे मनाने के लिए मजमा इकट्ठा कर लेते। जब जायज मौकों पर लोगों को नहीं बुलाएंगे तो नाजायज मौकों पर जरूर बुलाएंगे। इसलिए एक उसूल याद रखिए, शरीयत ने जो जायज खुशियां बनाई हैं उनको खूब खुशी खुशी मनाओ। इसलिए अगर जायज खुशियों को ठीक तरह से नहीं मनाओगे
तो फिर तुम नाजायज खुशियों को बनाया करोगे। मोहतरम सामित, मस्जिद में निकाह करने में खास बात है। अगर मस्जिद से बाहर निकाह होगा तो आप देखेंगे कोई तो बेटा गप्पे मार रहा होगा, कोई सिगरेट पी रहा होगा, कोई तस्वीरें बना रहा होगा, गोया सब दिल गाफिल होंगे। हालांकि निकाह वो वक्त होता है जब दो अफराद की नई जिंदगी की बुनियाद रखी जा रही होती है और इस बुनियाद में उनको दुआओं की जरूरत होती है। निकाह के वक्त ज्यादा लोगों को बुलाने का मकसद यही होता है कि ज्यादा लोगों की दुआओं से इनके नए घर की बुनियाद पड़े। इसलिए घर में और मस्जिद में पड़े गए निकाह में जमीन आसमान का फर्क है। आप देखेंगे, आप मस्जिद में जितने लोग बढ़ते हैं बावजू होते हैं, सिगरेट पीने वाले भी इस वक्त सिगरेट नहीं पी सकते क्योंकि मस्जिद अल्लाह का घर है, दिल अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होते हैं और खैर की बात हो रही होती है। जब निकाह पढ़ेंगे उस वक्त भी दुआ करते हुए अल्लाह की तरफ दिल मुतवज्जे होंगे। गोया लड़के लड़की को आपकी तरफ से दुआओं की शक्ल में तोहफा मिल रहा होगा और ये बहुत बड़ी बात है। मोहतरम सामीन, जिस मर्द या औरत को कोई मजबूरी निकाह से रोकने की न हो तो उसके लिए असल हुक्म यही है कि वो निकाह कर ले, जैसा कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते। इरशाद फरमाया, मोहताज है वो मर्द जिसकी बीवी न हो। सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम ने क्या, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर वो मालदार हो तो क्या फिर भी मोहताज है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हां चाहे वो कितना ही मालदार हो। फिर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोहताज है वो औरत मोहताज है जिसका शोहर न हो। दरियाफ्त किया गया, अगर वो औरत मालदार हो तो क्या फिर भी वो मोहताज है? फरमाया, हाँ चाहे वो कितनी ही मालदार हो फिर भी वो मोहताज है। ये बात देखने में भी आती है, आदमी कितना ही मालदार हो मगर बगैर बीवी के आराम नहीं होता, और जिस औरत के शोहर न हो उसे भी राहत नहीं मिलती, उसकी जिंदगी बगैर नमक के सालन और बगैर नमक के चावल है, बेमजा। फरमाते, बीवी के साथ जिंदगी गुजारना मुश्किल है मगर बगैर बीवी के जिंदगी उससे भी ज्यादा मुश्किल है। बस कहते ना, बीवी के साथ जिंदगी गुजारना मुश्किल है, समझिए मतलब सामीन, बगैर बीवी के जिंदगी गुजारना उससे भी ज्यादा मुश्किल है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते, या माशर शबाब मन इस्तता मिनकुमुल बात फल्यतज़व्वज फइन्नहु अगद्दु लिल बसरि व अहसनु लिल फर्ज فَإِلَّمْ يَسْتَطِيعْ عَلَيْهِ بِصَوْمٍ فَإِنَّهُ لَهُ وِجَاءَ أَوْ كَمَا قَالَ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ اے جوانوں کی جماعت، جو شخص تم میں سے اپنے گھر کا خرچہ اٹھا سکتا ہو، یعنی بیوی کے لیے مکان، روٹی، کپڑا، ان سب چیزوں کا انتظام کر سکتا ہو تو اس کو نکاح کر لینا چاہیے، क्योंकि निकाह नजर को नीची रखने वाला और शर्मगा को बुरे काम से बचाने वाला है। इस हदीस शरीफ से मालूम हुआ, जो आदमी बीवी के हुकूक अदा न कर सके उसको निकाह न करना चाहिए, वरना दोनों की जिंदगी खराब हो जाएगी और अल्लाह ताला की पकड़ सर पर रहेगी। रहमत आलम हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब मर्द अपनी बीवी को मोहब्बत की नजर से देखता है और बीवी अपने शोहर को मोहब्बत की नजर से देखती है तो अल्लाह ताला इन दोनों को रहमत की नजर से देखते हैं। मुतम सामीन, औलाद जन्नत के फूल है, जन्नत के फूल। जैसे जन्नत के फूलों से फरहत और खुशी होगी, वैसी ही फरहत दुनिया में औलाद को देखकर होती है और औलाद बेनिकाह के हासिल नहीं हो सकती।
गर देखे निकाह करने में बहुत से फायदे हैं। सबसे बड़ा फायदा यह है, आदमी बुरे काम से बच जाता है, नियत खराब नहीं होती। मियां बीवी का पास बैठकर बातें करना, हंसी दिल लगी करना, ये नफल नमाजों से भी बढ़कर है। बस जो मर्द या औरत खुदा से डर कर इसलिए निकाह करे कि मैं बुरे काम से बचूंगा, जो मर्द या औरत खुदा से डर कर इसलिए निकाह करे कि मैं बुरे काम से बचूंगा, तो खुदा के प्यारों में हो जाता है। इसी तरह वो आदमी भी खुदा के प्यारों में हो जाता है जो निकाह कराने में जानी या माली मदद करता है। ऐसा आदमी भी खुदा के प्यारों में हो जाता है। हजरत बीवी फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा हमारे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सब बेटियों से छोटी बेटी हैं और मर्तबे में सबसे बड़ी और बहुत ही प्यारी बेटी, अल्लाह ताला के नजदीक भी बड़ी मकबूल हैं। और करबला के जाने वाले मजलूम शहीद आजम की वालिदा हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको अपनी जान का टुकड़ा फरमाया है और ये भी फरमाया, मेरी फातिमा जन्नत में सब औरतों की सरदार है, मेरी फातिमा जन्नत में सब औरतों की सरदार है। और जिस बात से मेरी फातिमा को तकलीफ होती है, इस बात से मुझको भी तकलीफ होती है, इसीलिए हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की जिंदगी में दूसरा निकाह करना जायज नहीं था कि इससे आपको रंज होता और आपके रंज से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रंज होता। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी ताबेदार बेटी से ऐसी मोहब्बत थी कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में वो हाजिर होती तो नबी अलैहिस्सलाम आपको देखकर मोहब्बत के जोश में खड़े हो जाते और आपकी पेशानी पर बोसा देते और अपनी जगह पर बिठा लेते। मोहतरम सामीन देखिए, हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा का यह आलिशान मर्तबा अल्लाह रसूल की मोहब्बत चाहत ताबेदारी की वजह से थी। अगर अल्लाह रसूल का प्यारा बनना चाहते हो, दीन की बातों पर मजबूती से चलो। हजरत बीवी फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा का निकाह के सिलसिले में कुछ सुन लीजिए ताकि मुसलमान भाई बहने उनके निकाह से कुछ सबक हासिल करें। क्योंकि आजकल लोगों ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और तरीके को छोड़ दिया है और रस्म और रिवाज में ऐसे डूब गए कि लड़के और लड़की का निकाह करना मुश्किल हो गए। इसके सिवा और क्या कह सकते हैं, अपने पांव में आप कुल्हाड़ी मारना मुसीबत खरीदना है। हजरत बीवी फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा के निकाह के बारे में सबसे पहले इस अजीम शान नेमत की दरख्वास्त हजरत अबू बकर और हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा ने की। हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कम उम्र होने का उजर फरमा दिया। फिर हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने शर्माते हुए अर्ज की, आप बहुत खुश हुए, उसी वक्त आप पर अल्लाह ताला का हुक्म भी आ गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हा का पैगाम मंजूर फरमा लिया। इससे मालूम हुआ कि रिश्ता करने के वक्त जितनी रस्में लोगों ने निकाल रखी हैं वो सब सुन्नत के खिलाफ हैं, शरीयत के खिलाफ हैं। बस जुबानी बातचीत काफी है, जुबानी बातचीत है काफी है, यही मंगनी है। इस वक्त हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की उम्र 15.5 बरस की थी और हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की 21 बरस की थी। इससे मालूम हुआ कि इस उम्र के बाद निकाह में देर करना अच्छा नहीं। और यह भी मालूम हुआ कि दुल्हा उम्र में दुल्हन से किसी कदर बड़ा हो। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने खास खादिम हजरत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु से फरमाया कि अबू बकर और उमर और तलहा और जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हुम और कुछ अंसारी लोगों को बुला लाओ। इससे मालूम हुआ निकाह के वक्त अपने अजीज अकारी रिश्तेदार दोस्तों को बुला लेने में कुछ हरज नहीं,
इसमें हिकमत है कि निकाह की शोहरत हो जाएगी मगर लोगों के जमा करने में बहुत कोशिश न की जाए। वक्त पर बिला तकल्लुफ दो चार आदमी बुला ले जाए, वो सब हजरत हाजिर हो गए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा पढ़कर असर के वक्त निकाह कर दिया, यानी सबके सामने फरमाया मैंने अपनी बेटी फातिमा का निकाह अली के साथ कर दिया। उन्होंने मंजूर कर लिया। फिर छुआरे तकसीम किए गए और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा को अपनी खादिमा हजरत उम्मे ऐमन रज़ियल्लाहु अन्हा के साथ हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हा के घर भेज दिया। देखिए ये दो जहां की शहजादी की शादी, अल्लाह अकबर, दो जहां की शहजादी की शादी और रुख्सती है। अगर हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते तो अल्लाह ताला आपको जमीन और आसमान के खजाने खर्च करने के लिए दे देता, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसमें भी आखिरत के नफे को मुकद्दम रखा और उम्मत की खैरखाई पेश नजर रखी कि उम्मत खर्च वगैरह बढ़ाकर मुसीबत में ना पड़े। कुर्बान हो हम उस नबी करीम रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि निकाह और शादी करने का भी हमको आसान रास्ता बतला दे कि इसमें न भाग की न रात की न बारात की न गाना न बजाना कुछ भी नहीं, न रात ही को बारात का आना, न कोई बिरादरी की धूम न धाम, न बाजा न पटाखा, न हेर फेर, न रुपयों पैसों की परेशानी और टेंशन, न बिरादरी की देख, न कोई रेशमी जोड़ा, न दूल्हे के रिश्तेदारों के कपड़ों का जोड़ा, न खाना न पिलाना, न नमाजों का गवाना, कुछ टेंशन नहीं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज पढ़कर हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के घर तशरीफ ले गए और उसे पानी मंगवाया। वो एक लकड़ी के प्याले में पानी ले आए। फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने लुआबे दहन थूक मुबारक उस पानी में डाला और उस पानी को हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा के चेहरे पर और सीने पर और कंधों के दरमियान और इसी तरह कमर पर छिड़का और ये दुआ फरमाई, ऐ अल्लाह फातिमा को और उसकी औलाद को तेरी हिफाजत में देता हूं, ऐ अल्लाह फातिमा को और उसकी औलाद को तेरी हिफाजत में देता हूं, उनको शैतान के मकर व फरेब से बचाना। फिर इसी तरह पानी छिड़कना दुआ करना हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के साथ भी किया। फिर इरशाद फरमाया कि जाओ अल्लाह के नाम की बरकत के साथ आराम करो और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले आए। ये हम सब क्या कहा जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी का निकाह है, इतना आसान हमें भी इस पर अमल करने की जरूरत है। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह हमें भी अपने निकाहों को आसान से आसान करने की पूरी पूरी तौफीक नसीब फरमाए, रस्म रिवाज से पूरी पूरी अल्लाह पाक हमारी हिफाजत फरमाए। मुस्लिम सामीन, अल्लाह पाक के सिफाती नामों में से 14 नंबर पर है अल मुसव्विर। फरमाते हैं अगर कोई शख्स 7 दिन तक रोजा रखे और आफ्ताब गुरु होने के बाद इफ्तार से पहले 21 मरतबा ये मुबारक इसम पढ़कर पानी पर दम करे और पानी बांझ औरत को पिलाए तो इंशाअल्लाह उसका बांझपन दूर हो जाएगा। और फरमाती कि मियां भी मिलने से पहले पहले अगर इस इस्म को अल मुसव्विर को 7 मरतबा पढ़े तो अल्लाह ताला उन्हें नेक औलाद अता फरमाएगा। और इसके खवास में से मुश्किल कामों को आसान करने के लिए कसरत से इसका विर्द करे, मुश्किल से मुश्किल काम आसान हो जाते हैं। और इसी तरह फरमाते हैं जो कोई वुजू करे, वुजू करने के बाद शहादत की उंगली से उसको अपनी पेशानी पर लिखे तो जिससे मुलाकात करे उसका वो दोस्त हो जाए। इसमें इतनी जबरदस्त तासीर, अल मुसव्विर सूरत बनाने वाला, इसका मतलब तर्जमा। और इसी तरह इसके खवास में से है जो इसे पानी पर पड़कर दम करे और पी ले तो आला मर्तबा पाएगा। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह पाक हमें इन बाबरकत नामों से फैज़ होने की तौफीक नसीब फरमाए। मुस्लिम सामीन अल्लाह के नाम पढ़े जा रहे हैं, आपसे दरख्वास्त है ध्यान तवज्जो के साथ अल्लाह के नाम पढ़े, इसके बाद दुआ होगी।
بسم الله الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الرحمن يا الله الرحيم يا الله الملك يا الله القدوس يا الله السلام